अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको मुल्तान बर्ड मार्केट ले आया हूँ, जहाँ पर आपको मैं मुख्तलिफ़ किस्म के पिजन कबूतर दिखाऊंगा जो बहुत ही खूबसूरत हैं। व्यूअर्स, ये जो मैं आपको पिजन दिखा रहा हूँ, ये वाइट कलर के बिग वाइट पिजन है। ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो मुकम्मल देखें और हमारा चैनल पर डिस्कवरी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिए। व्यूअर्स, ये देखें ये कितने खूबसूरत वाइट कलर के पिजन बैठे हुए हैं। इसके अलावा और भी मैं आपको पिजन दिखाऊंगा आगे। ये मुझे बहुत अच्छे लगे, इसलिए इसकी थोड़ी लंबी वीडियो बनाई। इससे आगे भी हैं और वीडियो कब पिजन वो भी आपको अच्छे लगेंगे आप लोग देखें। तो ये वाइट कलर के बहुत खूबसूरत, इसकी आँख देखें, ब्लैक वाइट और ब्लैक, कैसा खूबसूरत नज़ारा है इनका। ये देखें ब्लैक एंड वाइट। इनके नाम तो मुझे नहीं आते, पिक्चर नहीं है सॉरी, मगर ये हैं बहुत खूबसूरत। ये इसके अलावा और भी मैं आगे आपको दिखाऊंगा। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपकी दिलचस्प मालूमात हासिल हो। व्यूअर्स, वीडियो देखने के बाद इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने का शुक्रिया।